दूसरा तबला आना। आगे में बड़ा पछताइयां अखा तेरे नाल जोड़ विवेक भाई, दिलदार भाई का तबला अभी और थोड़ा सा बढ़ाना होगा, क्योंकि अभी कोरस आया ना तो थोड़ा कम लग रहा है। बढ़ा दीजिए। अल्लाह क्लैप्स है ना, इनको और इनहेंस कर दो। ठीक ठीक है। विवेक भाई, ये वाले जो साइड फिलर्स हैं थोड़े से करीब आ सकते हैं। Philip, can you just brought the cycles closer to the stage? About 2 feet. Yes, please. Yeah. Now, the second harmonium. Yeah. Play the second harmonium. Three.